मिठाई वाला एक सपना देखता है, बड़ा बनने का, मुनाफा कमाने का, और अब वो सपना साकार हो सकता है जयपुर स्टीम एनर्जी के साथ। हम लेकर आए हैं खोया मवा मशीन और स्टीम बॉयलर का जबरदस्त कॉम्बो सेटअप, जो है फुल्ली ऑटोमेटिक। न लेबर की जरूरत, न गैस का एक्स्ट्रा खर्चा, बस एक बटन दबाओ और रोजाना 100 किलो तक प्रोडक्शन पाओ। 304 ग्रेड एसएस मशीन स्टीम बेस्ड सिस्टम, कम खर्च ज्यादा कमाई, एक दिन में 5,000 से 10,000 तक की कमाई संभव। फ्री फिटिंग प्लस कम दाम में हाई क्वालिटी सेटअप। अब 2 लाख में शुरू करें खुद का दूध या मिठाई का बिजनेस, बिना झंझट, बिना परेशानी। प्राइस लिस्ट और वीडियो चाहिए? अभी व्हाट्सएप करें जयपुर स्टीम